हेलो दोस्तों। आज की इस वीडियो में हमारे पास ये देख लीजिए एक फ़ोन है ओप्पो A33F। ये देख लीजिए, तो इसे न्यू 7 भी बोलते हैं। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग इसका मदरबोर्ड चेंज करने वाले हैं। तो वीडियो पूरा एंड तक बने रहना दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। साथ में बेल आइकन ज़रूर दबा देना है। मैं ऐसी मोबाइल रिपेयरिंग से रिलेटेड, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड नई नई वीडियोज़ अपने चैनल पर रोज़ अपलोड करता रहता हूँ। उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और साथ ही दोस्तों, एक यही फ़ोन नहीं है, कोई और फ़ोन हो, कोई और प्रॉब्लम हो तो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। मैं आपका रिप्लाई करूंगा और कोशिश करूंगा आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो। और साथ ही दोस्तों, आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले इसे ओपन करते हैं दोस्तों। मैं आपको दिखा देता हूँ इसके मदरबोर्ड में क्या प्रॉब्लम थी, तो हम किस लिए इसका मदरबोर्ड चेंज कर रहे हैं। तो ये हमने दोस्तों फ़ोन को ओपन कर लिया है। और तो ये देख लीजिए दोस्तों, ये मदरबोर्ड किस तरीके से डैमेज हो रखा है। देख लीजिए, पूरा डेड हो गया था ये देख लीजिए, पूरा काम हो रखा है इसमें। यहाँ देख लीजिए। तो इसलिए अब हम इसमें ये मदरबोर्ड डालेंगे। इसके दोस्तों, जिस पर कैमरा सही है दोस्तों, आप वो डाल लीजिए।
तो दोस्तों इस तरीके से आप मदरबोर्ड को चेंज कर सकते हैं। तो अगर ये मदरबोर्ड आपको भी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।